एक चोट दिल पर गहरी लगा गए, मानो मौत की सजा सुना गए। ये सच है कि ये जख्म अब कभी भरेगा नहीं, दिल चाह कर भी किसी से प्यार करेगा नहीं। हाँ, तेरे जाने से ये दुनिया बेगानी लगती है, मेरी दास्तान सुनने वालों को ये फकत एक कहानी लगती है। जख्म अब भी गहरा है, ताज़ा है और रहेगा हमेशा, देखने वालों को तो मेरी चोट भी पुरानी लगती है। ऐसा कोई दिन, कोई वक्त, कोई पल नहीं जाता जिसमें मुझे तेरा ख्याल नहीं आता। नींद से जैसे कोई दुश्मनी सी हो गई है, सीने में सांसों की कमी सी हो गई है। अब कोई और छुएगा तुझे सोचकर पल पल मरता रहता हूँ, नज़्में लिखता हूँ और उसे रात भर पढ़ता रहता हूँ। अगर कभी मेरी यादों से तेरी आज़ादी हो जाए, अगर किसी और के साथ तेरी शादी हो जाए, तो हो सके तो मेरे इश्क का मुझे दाम देना, अपने बेटे को मेरा इनाम देना। एक बाजार लगा मोहब्बत का, सौदेबाजी जोरों से हुई, किसी को मिला खरीदार अच्छा, अपनी यारी चोरों से हुई। हमको हमी से चुराया उसने, अपना करीबी खास बताया उसने। लकीरें इन हाथों से फिसल गई, वक्त बदला तो वो भी बदल गई। जिस दिन अलग हुए तो मर जाऊंगी कहा करती थी, मोहब्बत ही नहीं हमारा गुस्सा भी सहा करती थी। परछाई बनकर साथ रहती थी वो, दूर जाने पर आंखों से बहती थी वो। कोई माने या ना माने शादी तो आप ही से होगी यार, कितना झूठ कहती थी वो। उसकी दी हुई कुछ निशानी देखता हूँ, तू कर मैं तेरी नादानी देखता हूँ। ऐसा हकीम मिले तो बताना हमें, जो कहे मियाँ आओ मैं हर परेशानी देखता हूँ। अगर कभी किस्मत से किसी रास्ते पर टकराएंगे, न देखेंगे तुमको ना अपना चेहरा दिखाएंगे। किसी अनजान मुसाफिर की तरह तुम भी गुजर जाना, हम भी गुजर जाएंगे। इस तरह खामोश ना रहा करो मोहतरमा, हंसकर सब कुछ ना सहा करो मोहतरमा। इस तरह खामोश ना रहा करो मोहतरमा, हंसकर सब कुछ ना सहा करो मोहतरमा। आपके इशारे पर तो ये जान कुर्बान, बस अपनी जान से एक बार कहा करो मोहतरमा, बस अपनी जान से एक बार कहा करो मोहतरमा। और वो कहती है किसी भी नाम से पुकार लो चाहे, वो कहती है किसी भी नाम से पुकार लो चाहे, इस तरह से यूं ना कहा करो मोहतरमा। कि ये वफा की बातें तो हमारे समझ नहीं आती, ये वफा की बातें तो हमारे समझ नहीं आती। जिन्हें समझ आए ये बातें वहाँ करो मोहतरमा। और उंगलियां उठाने में ये दुनिया वक्त नहीं लगाएगी, उंगलियां उठाने में दुनिया वक्त नहीं लगाएगी। सोच कर करना जो भी जहां करो मोहतरमा। और चलो बहुत कर ली बातें प्यार मोहब्बत की हमने, चलो बहुत कर ली बातें प्यार मोहब्बत की हमने। कोई तारीख तय कर अब निकाह करो मोहतरमा। कि ये किसकी याद आई हमें आधी रात में, जुबां पर किसकी बात आई आधी रात में। ये किसकी याद आई हमें आधी रात में, जुबां पर किसकी बात आई आधी रात में। और पैरों तले जमीन खिसक गई वो मंजर देखकर, जब वो रकीब के साथ आई आधी रात में। आज रोको मत जो होना है होने दो, आज रोको मत जो होना है होने दो। बड़े दिनों में हाथ आई आधी रात में, बड़े दिनों में हाथ आई आधी रात में। और उसके गुलाबी होठ वो सर्द रात, कि उसके गुलाबी होठ वो सर्द रात। उसके बाद बरसात आई आधी रात में। और बाहों में होते हुए पूछा उसने कि कितना कमाते हो, बाहों में होते हुए पूछा उसने कि कितना कमाते हो। यानी बीच में औकात आई आधी रात में। अगले महीने एक रात फोन आया उसका, कहा चिंता की कोई बात नहीं। अगले महीने एक रात फोन आया उसका और कहा चिंता की कोई बात नहीं। तब जाकर सांस में सांस आई आधी रात में। तेरे हिस्से में आई खुशियां, तेरे हिस्से में गम नहीं आए। कि तेरे हिस्से में आई खुशियां, तेरे हिस्से में गम नहीं आए। इन हाथों में बस लकीरें आई, इन लकीरों में तुम नहीं आए। बहुत शुक्रिया। एक नज्म पर आता हूँ कि फिजाएं हसीन थी, हवाओं में रवानी थी। ये लड़कियों को अक्सर शिकायत रहती है, सर आप लड़कियों की तरफ से नहीं लिखते, उन्हीं के लिए, क्योंकि हर बार लड़कियां ही नहीं होती ना। तो
कि फिजाएं हसीन थी, हवाओं में रवानी थी। मोहब्बत में मेरी भी बड़ी प्यारी सी कहानी थी। एक सोच खाए जा रही है आज भी मुझको, मैं कैसे किसी के प्यार में इतनी दीवानी थी। मैं कैसे किसी के प्यार में इतनी दीवानी थी, दीवानी जिसे तेरे अलावा कुछ नजर नहीं आता था। मैं इतनी पागल थी जिसे जरा भी सब्र नहीं आता था तो वो सुकून जब तेरी बाहों में होती थी, अनसुनी की गई सिसकियां जो मेरी आहों में होती थी। तुझे क्या पता मैं कैसे मिलने आती थी तुझसे, तुझे क्या पता कितनी परेशानियां राहों में होती थी। पर सभी अड़चनों को तेरे साथ पार करती थी मैं। अरे पागल, तुझसे बहुत प्यार करती थी। इतना प्यार कि तेरे साथ भाग जाना भी मुझे सही लगता था। सभी दुश्मन लगते थे, एक फकत रास्ता वही लगता था। अपने सारे दर्दों को लटकाकर साखों पर रखा, तेरी सारी ही बातों को सराखों पर रखा, और आंखों पर रखा सारे ख्वाबों को सजाकर, दुनिया से छुपाकर, दुनिया से बचाकर। अब सजने संवरने का भी कोई शौक नहीं रहा, दोबारा बिखरने का भी कोई शौक नहीं रहा। पर मैं ना चाहते हुए भी तेरी बातों में आ जाती हूँ। कितनी बेशर्म हूँ, अकेले रातों में आ जाती हूँ। मैं ना चाहते हुए भी तेरी बातों में आ जाती हूँ। कितनी बेशर्म हूँ, अकेले रातों में आ जाती हूँ। पर तू भी तो मेरे इतना करीब आकर बोलता था, आंखों में आंसू लाकर बोलता था। जिंदगी भर साथ रहेगा कहता था ना तू, और तो और मेरी कसम